दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कक्षा चौथी हिंदी वीणा नामक पुस्तक का पाठ एक चिड़िया का गीत को पढ़ेंगे। है ना, ये एक कविता है। इसे पढ़ेंगे और इसके अर्थ को भी समझेंगे। लेकिन इससे पहले हम पाठ एक के पहले ही जो एक कविता दी गई है ना, जो कि एक प्रार्थना है जो कि बच्चों के द्वारा ईश्वर से की गई है, उसे पढ़कर उसका अर्थ भी जानेंगे। तो इस कविता के बोल हैं, ऐसा वर दो। वर मीन्स होता है बच्चों वरदान। वर यानी कि वरदान या आशीर्वाद। तो चलिए हम इसे पढ़ करके इसके अर्थ को समझते हैं। भगवन हमको ऐसा वर दो, जग के सारे सद्गुण भर दो। हम फूलों जैसे मुस्काए, सब पर प्रेम सुगंध लुटाए। हम पर हित कर खुशी मनाए, ऐसे भाव हृदय में भर दो। भगवन हमको ऐसा वर दो, दीपक बने लड़े हम तम से। ज्योतिर्मय हो यह जग हमसे, कभी न हम घबराए गम से। तन मन सबल हमारे कर दो, भगवन हमको ऐसा वर दो। सत्य मार्ग पर बढ़ते जाए, सबको ही सन्मार्ग दिखाए। सब मिलकर जीवन फल पाए, ऐसे ज्ञान बुद्धि से भर दो। भगवन हमको ऐसा वर दो। बच्चों, इस कविता के रचयिता हैं त्रिलोक सिंह ठकुरेला जी। है ना, तो हमने इस कविता को गाया। चलिए अब हम इसका अर्थ देखते हैं। ऐसा वर दो यानी कि ऐसा वरदान या आशीर्वाद दीजिए। भगवान हमको ऐसा वर दो यानी कि हे ईश्वर हमें ऐसा आशीर्वाद दीजिए। जग के सारे सद्गुण भर दो। सद्गुण यानी कि अच्छे गुण। हे ईश्वर या हे भगवान हमें ऐसा आशीर्वाद दीजिए कि जग के सारे सद्गुण यानी कि सारे अच्छे गुण हम में आ जाए। हम फूलों जैसे मुस्काएं यानी कि हम फूलों की तरह मुस्कुराएं। सब पर प्रेम सुगंध लुटाएं और सब पर प्रेम रूपी सुगंध लुटाएं। बच्चे ईश्वर से कहते हैं कि हे ईश्वर, जिस प्रकार जो फूल हैं वो मुस्कुराते हैं और अपनी सुगंध सभी ओर फैलाते हैं, हम भी उन फूलों की भांति मुस्कुराएं और अपना प्रेम रूपी जो सुगंध है वो सब पर लुटाएं। बच्चे ऐसा वरदान भगवान से मांगते हैं। हम परहित कर खुशी मनाएं। परहित, परहित मीन्स होता है बच्चों दूसरों का हित। परहित मीन्स क्या होता है? दूसरों का हित। बच्चे कहते हैं कि हे ईश्वर हम परहित कर यानी कि दूसरों का हित कर खुशी मनाएं, ऐसे भाव हमारे हृदय में भर दो। भगवान हमको ऐसा वर दो। बच्चे भगवान से ऐसा वर मांगते हैं कि परहित कर यानी कि दूसरे का हित कर हम खुशी मनाएं। ऐसे भाव, भाव यानी कि विचार, ऐसे विचार हमारे मन में भर दीजिए। दीपक बने लड़े हम तम से। तम, तम मीन्स होता है अंधेरा। दीपक, दीपक यानी कि दीप। दीप बन करके हम अंधेरे से लड़ें। ज्योतिर्मय हो यह जग हमसे, और हम दीपक बन करके अंधेरे से लड़ें और ज्योतिर्मय हो करके इस जग मतलब इस जग में हम कैसे हों? ज्योतिर्मय हो यानी कि सभी तरफ प्रकाश करें। कभी ना हम घबराए गम से। गम, गम मीन्स क्या होता है बच्चों? गम मीन्स होता है दुख। हम कभी भी दुख से न घबराएं। तन मन सबल हमारे कर दो। सबल यानी कि मजबूत। हमारे मन और शरीर को इतना मजबूत कर दो ईश्वर कि हम कभी भी किसी भी गम से न घबराएं। भगवान हमको ऐसा वर दो यानी कि हे ईश्वर हमें ऐसा आशीर्वाद दीजिए कि हम कभी भी किसी भी दुख से ना घबराएं। बच्चे ईश्वर से ऐसा प्रार्थना करते हैं। आगे है बच्चों, सत्य मार्ग पर बढ़ते जाएं यानी कि हम सत्य के मार्ग पर यानी कि सत्य के रास्ते पर बढ़ते जाएं। सबको ही सन्मार्ग दिखाएं और सबको सन्मार्ग यानी कि सही मार्ग दिखाएं। सही रास्ता जो है वो दिखाएं। सब मिलकर जीवन फल पाएं यानी कि हम सब मिलकर जीवन रूपी जो फल है उसे पाएं। ऐसे ज्ञान बुद्धि से भर दो। इस प्रकार का ज्ञान और बुद्धि हमारे मन में दो। है ना, ऐसा बच्चे ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। भगवान हमको ऐसा वर दो। हे ईश्वर हमें इस प्रकार से वरदान दीजिए
कि हम सत्य के मार्ग पर ही सदा बढ़ते जाएं और दूसरों को भी सही राह दिखाएं। हम मिलजुल कर जीवन के फल को पाएं, ऐसे ज्ञान और बुद्धि का हमें वरदान दीजिए। बच्चे ऐसा ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। बच्चों, इस कविता को लिखे हैं त्रिलोक सिंह ठकुरेला जी, है ना। आपको ये कविता कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। चलिए अब हम पार्ट 1 चिड़िया का गीत जो है उसे गा करके पढ़ते हैं। चिड़िया का गीत यानी कि चिड़िया जो है वो किस प्रकार से विचार करती है अपने बचपन से लेकर के बड़े होने तक, है ना, उसको एक गीत के रूप में यहाँ दिया गया है। तो चलिए हम पढ़ते हैं। सबसे पहले मेरे घर का अंडे जैसा था आकार, तब मैं यही समझती थी बस इतना सा ही है संसार। चिड़िया क्या कह रही है बच्चों कि सबसे पहले मेरे घर का जो आकार है वो कैसा था, अंडे के जैसा था। देख सकते हैं आप चित्र में कि जो चिड़िया है वो अंडे से जब निकल रही है तो उसे कैसा प्रतीत हो रहा है कि उसके घर का जो आकार है वो भी अंडे जैसा ही है। और चिड़िया को क्या लगता है, चिड़िया को उस समय ऐसा ही लगता है जैसे कि उसका जो घर है वो अंडे जैसा है और संसार बहुत ही छोटा सा है, मतलब अंडे के जितना ही है, ऐसा चिड़िया सोचती थी। आगे देखते हैं कविता में क्या होता है बच्चों। फिर मेरा घर बना घोंसला, सूखे तिनकों से तैयार, तब मैं यही समझती थी बस इतना सा ही है संसार। और उसके बाद क्या होता है, चिड़िया का जो घर है, चिड़िया अपना घर किससे बना लेती है, देख सकते हैं आप, चिड़िया अपना घर जो है वो सूखे तिनकों से बना लेती है। और तब उसे क्या लगता है कि उसका जो घर है वो कैसा है बच्चों, एक घोंसले के समान ही है ना। फिर मेरा घर बना घोंसला, फिर चिड़िया ने अपना घर किससे बना लिया, एक घोंसले को बना लिया जो कि सूखे तिनकों से बना था। और तब उसे ऐसा लगता था कि मानो यह संसार भी उसके घोंसले के जितना ही बड़ा है। आगे है कविता। फिर मैं निकल गई शाखों पर, हरी भरी थी जो सुकुमार, तब मैं यही समझती थी बस इतना सा ही है संसार। उसके बाद चिड़िया जो है वो कहाँ निकल गई, शाखों पर निकल गई। शाखा मीन्स क्या होता है बच्चों, शाखा मीन्स होता है पेड़ की डाली। ये देखिए यह है शाखा, है ना, ये क्या है, ये है शाखा। उसके बाद चिड़िया को क्या लगता था, फिर मैं निकल गई शाखों पर, हरी भरी थी जो सुकुमार, तब मैं यही समझती थी बस इतना सा ही है संसार। उसके बाद चिड़िया की जो बच्ची है, इनकी जो चिड़िया है वो कहाँ निकल जाती है, डाल पर, है ना, शाखा यानी कि डाल पर जाती है। हरी भरी थी जो सुकुमार, और वहाँ पत्तियाँ कैसी थी, हरी भरी और सुकुमार, सुकुमार यानी कि बहुत ही कोमल थी। तब मैं यही समझती थी बस इतना सा ही है संसार। और तब चिड़िया को क्या लगता था कि डाल के जितना ही है यह संसार, है ना, वो चिड़िया जो है डाल के जितना ही संसार को समझती थी। आखिर जब मैं आसमान में उड़ी दूर तक पंख पसार, तभी समझ में मेरी आया बहुत बड़ा है यह संसार। आखिर जब मैं आसमान में उड़ी दूर तक पंख पसार, पंख पसार यानी कि पंख फैलाकर, तभी समझ में मेरी आया बहुत बड़ा है यह संसार। चिड़िया इन पंक्तियों में कहती है कि आखिर जब मैं अपना पंख पसार कर यानी कि पंख फैलाकर, देख सकते हैं आप चित्र में, पंख फैलाकर वह आसमान में उड़ रही है, तो उसी को वह यहाँ पे कविता की पंक्तियों में कहती है कि आखिर जब मैं आसमान में अपने पंखों को फैलाकर उड़ी, तभी मुझे समझ में आया कि यह संसार तो असल में बहुत बड़ा है ना। इस प्रकार से चिड़िया कहती है। बच्चों, इस कविता के जो कवि हैं वो है निरंकार देव सेवक जी। आप देख सकते हैं यहाँ पे इनका नाम लिखा हुआ है ना, यहाँ पे दिया हुआ है उनका नाम। कौन है इसके लेखक, निरंकार देव सेवक जी। तो आपको ये कविता कैसे लगी बच्चों, कमेंट करके बताइएगा। और इस पार्ट के जितने भी प्रश्न उत्तर हैं उसको हम लोग पार्ट 2 वाले वीडियो में देखेंगे। अगर आपको ये पार्ट अच्छा लगा हो, ये वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें,
शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।